अगर जुबान बेकाबू हो ना, लफ्ज़ अगर आवारा हो, जुमले अपनी मर्जी के निकलें तो फिर नेकियां ज़ाया हो जाती हैं। अगर बहुत बोलने की आदत हो और जो मर्जी कह देने की आदत हो और अपने गुस्से पर कंट्रोल का मिजाज ना हो तो फिर नेकियां बर्बाद हो जाती। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बड़े बेहतरीन काम वाले होते हैं, लेकिन उनकी जुबान से डर आता है, उनके जुमलों से खौफ आता है, उनसे मोहब्बत का रिश्ता होता है, ताल्लुक होता है, लेकिन उनके साथ गुजारा नहीं होता, इसलिए कि वो नेक भी हैं, नमाजी भी हैं, हाजी भी हैं, परहेजगार भी हैं, लेकिन जुबान से तीर बरसाते।